आज हम एक और नई वीडियो के साथ आए हैं। आज हम बना रहे हैं बेसन वाली मूंगफली। इसके लिए हमें चाहिए मूंगफली, बेसन, चावल का पाउडर, सौंफ, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया, काला नमक, सौंठ पाउडर, आमचूर पाउडर। सबसे पहले हम मूंगफली को लेंगे, एक बाउल में डालकर उसको अच्छी तरह से धो लेंगे। वो गीली हो जाए अच्छी तरह से और पानी को निकाल देंगे। उसके ऊपर 2 चम्मच हमें बेसन स्प्रिंकल करना है, 1 चम्मच चावल का आटा, सौंफ, धनिया पाउडर, नमक, काला नमक, हल्दी, लाल मिर्च, आमचूर पाउडर, सौंठ पाउडर और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि बहुत सूखा हुआ है, ड्राई है, तो आप थोड़ा सा 1-2 चम्मच पानी के और डालकर उसको इस तरह से मिक्स कर सकते हैं। तेल गरम हो जाएगा तो इन सब चीज़ों को कढ़ाई में डालकर और 1 सेकंड के लिए छोड़ दो। अपने आप जो है मूंगफली एक दूसरे से अलग हो जाएगी और इसे एकदम धीमी आंच पर पकाओ। और जब ये भुन जाए तो इसे निकाल लो और इसके ऊपर आप चाट मसाला डालकर खा सकते हो और इसे आप स्टोर भी कर सकते हो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।